हेलो एवरीवन, हाय। तो चलिए आज ओपन करते हैं मिंत्रा का पार्सल। तो मिंत्रा से मैंने एक टॉप ऑर्डर किया था, तो चलिए देखते हैं कि कैसा आया है। बहुत ही कम प्राइस में बहुत ही सस्ता मुझे ये टॉप मिला है, तो चलिए देखते हैं। तो जैसे कि आप लोग देख सकते हो, इसका जो क्वालिटी है और कलर है एकदम सही, मतलब कलर तो एकदम सही आया है, एक जैसे मैंने देखा था। और इसका जो क्वालिटी है, क्वालिटी भी बहुत अच्छा आया है, एकदम सॉफ्ट और पहनने में बहुत ज़्यादा कंफर्टेबल है ये मटेरियल। तो ओवरऑल ये टॉप बहुत ही अच्छा आया है। तो आप लोग चाहो तो ये टॉप ट्राई कर सकते हो। ओवरऑल ये टॉप बहुत ही अच्छा है।